जो चोर गाड़ियों को चोरी करते हैं। आज उनकी गाड़ियों का पापड़ा बनने वाला है। चलो आओ देखते हैं। इसी गाड़ी में चोर बैठा है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो लोग एग्जाम में पास होना चाहते हैं मैं उन्हें पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख कर जाओ। सचमुच इस गाड़ी का पापड़ा बन गया।